खांसी या कफ ठीक करने का उपाय। प्रणाम, योगी रामरस यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। श्वसन तंत्र में संक्रमण, एलर्जी के कारण सूखी खांसी या फिर गले में कफ जमा होने लग जाता है। खांसी से लंग्स और सीने में दर्द उठता है जो शरीर पर प्रतिकूल असर डालता है। आइए योग की क्रियाएं सीखते हैं और हम इनसे वापस कैसे संक्रमण को ठीक कर सकते हैं उसके योग अभ्यास करेंगे या प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। पहला हमारा जो योग साधना का अभ्यास है वो है सूर्य भेदी प्राणायाम। सूर्य भेदी प्राणायाम के लिए आप आराम से अपनी योग मैट को बिछा लें। चेहरे पे जब भी आप अभ्यास करें प्रसन्नता रखें और ऐसे किसी भी आसन में, सुखासन, पद्मासन, वज्रासन में बैठ जाएं और कमर, गर्दन, रीढ़ की हड्डी को एकदम सीधा कर ले। ज्ञान मुद्रा में ऐसे चले जाएं और हम सूर्य भेदी प्राणायाम करेंगे। सूर्य भेदी के लिए हम पहले बाएं वाले नाक को बंद करेंगे और दाएं से श्वास लंबा गहरा भरेंगे। देखिए, आंखें बंद कर ले और बाएं से निकाल देंगे। बायां वापस बंद करें और दाएं से श्वास इनहेल करें। एक बार और। आराम से सूर्य भेदी प्राणायाम को रोक दें। राइट वाले नोस्ट्रिल से श्वास इनहेल करना है और बाएं से श्वास को बाहर छोड़ना है। जिस नाक से श्वास को बाहर निकाला है उससे वापस श्वास नहीं ले। जिससे इनहेल किया था उसी से श्वास को वापस अंदर की तरफ लेना है। हमारा जो अब अगला अभ्यास है वो है कपाल भाती का अभ्यास, यानी कपाल भाती प्राणायाम। कपाल भाती के लिए कोई से भी आसन का हम चुनाव करेंगे। ज्ञान मुद्रा में ऐसे चले जाएंगे, श्वास बाहर फेंकेंगे, पेट को अंदर खींचेंगे। बिल्कुल सरल विधि के साथ हम आपको इस कपाल भाती से जोड़ेंगे। देखिए और मेरे साथ करिए। यानी जो हमारा स्टोमक है, पेट है, वो अंदर जाएगा और श्वास बाहर की तरफ आएगा। एक बार आप और देख लें जिससे आपको करने में दिक्कत नहीं हो। एक बार जूम करके दिखा दे। जो हमारा पेट है ये अंदर की तरफ जाएगा। ज्ञान मुद्रा में वापस जाना, श्वास को एक्सहेल करना है, अच्छे से स्टो करना, आराम से। और आप कपाल भाती सही कर रहे हैं या नहीं उसको भी आप चेक कर सकते हैं। बाएं वाले हाथ की हथेली को ऐसे आप अपनी नाभि के यहाँ रखिए और दाएं वाले हाथ की हथेली को ऐसे उल्टा करके नाक के सामने लाइए। दोनों का बराबर होना चाहिए क्रिया। ये हमने कपाल भाती का अभ्यास किया और अब हम जो अगला अभ्यास है वो वरुण मुद्रा का करेंगे, क्योंकि मुद्राओं का हमारे शरीर से बहुत बड़ा लगाव है। और एक सामान्य मुद्रा है वरुण मुद्रा जो खांसी और कफ को ठीक रखेगी। वरुण मुद्रा के लिए आप देखें, ये हमारे हाथों की 10 अंगुलियां हैं। आराम से हमारे अंगूठे को, हमारी जो लिटिल फिंगर है उससे ऐसे टच करना और तीनों उंगलियां ऐसे रहेगी। हमारा जो इंडेक्स फिंगर है और मध्यमा वाला और हमारा जो रिंग फिंगर है, देखिए एक बार ऐसे ये मुद्रा बना लें आप, ये मुद्रा। और इस मुद्रा में आप लंबे समय तक 5 से 7 मिनट तक बने रहें। आंखें बंद कर ले, कमर, गर्दन, रीढ़ की हड्डी एकदम सीधी रखें और सामान्य श्वास के साथ जुड़ जाएं। फिर वरुण मुद्रा से पूरी तरह बाहर आ जाएं और अगले अभ्यास के लिए जुड़ जाएं। अगला अभ्यास हमारा शशांक आसन। ऐसे वज्रासन में आ जाएंगे और
वज्रासन से पूरी तरह दोनों हाथों को ऐसे पीछे बांध लेंगे, श्वास छोड़ते हुए आगे की तरफ ऐसे झुक जाएंगे। श्वास भरते हुए वापस ऊपर आएंगे और एक बार और इसे हम दोहराएंगे। श्वास छोड़ते हुए आगे की तरफ जाएंगे। फिर श्वास भरते ऊपर की तरफ आएंगे। ये हमने शशांक आसन का अभ्यास किया। अब हम वज्रासन से बाहर आकर गोमुखासन का अभ्यास करेंगे। आराम से एक बार थोड़ा पैरों को सीधा कर लें और अंदर बाहर करें। मुखासन के लिए ऐसे एक पैर के ऊपर दूसरा पैर रखेंगे और हमारे जो दोनों घुटने हैं ये एक ही सिद्ध के अंदर ऐसे रहेंगे। देखिए, और बाएं वाले हाथ को पीछे लेके जाएं और दाएं वाला हाथ ऊपर लाएं और कोहनियां एकदम मोड़कर ऊपर की तरफ सीधा करने का प्रयास करें। कमर, गर्दन, रीढ़ की हड्डी को सीधा रखें, आंखें बंद करें, सामान्य श्वास लें। ऐसे ही आप दूसरे पैर से कर लें। दूसरा पैर ऐसे नीचे करें और दूसरा घुटना उसके ऊपर ऐसे ले आए, ऐसे बैठ जाएं और फिर जो हाथ पहले गया था उसको नीचे से ऊपर लाएंगे। और फिर इस अवस्था से हम पूरी तरह बाहर आ जाएंगे और हमारा जो अगला अभ्यास है वो पश्चिमोत्तानासन का अभ्यास है। पश्चिमोत्तानासन के अभ्यास के लिए दोनों पैरों को एकदम ऐसे सीधा कर लें और दोनों हथेलियों से दोनों पंजों को ऐसे पकड़ लें, हल्का सा आगे झुक जाएं या रोक के रखें। और आपकी अच्छी क्षमता हो, अच्छा अभ्यास हो तो आप आगे और मस्तिष्क को घुटने के पास ले जा सकते हैं या ऐसे रोक दें। सामान्य श्वास लें, पंजे अंदर खींचे ऐसे और एड़ियां ऊपर उठाएं और आराम से फिर इस अवस्था से बाहर आके और शवासन में चले जाएं और कम से कम 5 से 7 मिनट शवासन का अभ्यास करें। पैर खोल लें, सामान्य श्वास लें, पूरा ध्यान अपने श्वासों पे लगाएं। शवासन का अभ्यास करने के बाद आप आराम से अपने स्थान पे बैठ जाइए। ये सभी अभ्यास खांसी और कफ को ठीक रखेंगे। आप चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करें जिससे लोगों को और लाभ प्राप्त हो सके। और आपकी कोई डिजीज हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं, जिससे हम सरल विधि के साथ और सरल आसनों के साथ हम आपकी हेल्प कर सके। प्रणाम।